आदर्श सर का ये कहना है, आप किसी भी एग्जाम के लिए तैयारी कर रहे हैं तो जो 7 मंथ्स का करंट अफेयर है, ठीक है, करंट अफेयर्स है ना, करंट अफेयर नहीं है, करंट अफेयर्स है, तो वो जो करंट अफेयर्स है कितने बजे से होगा कल? 6 बजे। सुबह 6 बजे से होगा। एंड कब करोगे? 6 घंटे की क्लास है जी कल आपकी करंट अफेयर्स की, तो 6 घंटे उस क्लास को आप 7 महीने के अपने करंट अफेयर्स पर यदि कमांड बनाना चाहते हैं, किसी भी एग्जाम के लिए आप प्रिपरेशन कर रहे हैं, तो कल जरूर जुड़े मेन चैनल पर आदर्श सर के साथ में। बधाई हो सर, आपकी क्लास हिट हो। अरे ठीक है ठीक है बॉस, जरूर